हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल बेबी केयर में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम आज आप लोगों को बताने वाले हैं इस वीडियो में कि सर्दियों के मौसम में बच्चों को क्या खिलाना चाहिए जिससे कि बच्चे गर्म रहें, उसे सर्दी जुकाम ना हो, वायरल फीवर ना हो, क्योंकि सर्दी आते ही जुकाम और वायरल फीवर का खतरा मंडराने लगता है। बात अगर बच्चों की हो तो चिंता ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए ठंड में उन्हें परेशानियों से बचाने और सुरक्षित रखने के लिए खान पान में कुछ बदलाव करना बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों, मौसम के अनुसार बच्चों को खाने में कुछ खास चीज़ें दें जिससे ना सिर्फ वे रोगों से बचे रहेंगे बल्कि उनका इम्यूनी सिस्टम भी मजबूत बनेगा। सर्दियों में खाने पीने की ढेरों वैरायटियाँ मिलती है। फलों से लेकर सब्जियां तक में खूब विकल्प मिलते हैं, इसलिए बच्चों को सीजनल चीज़ें खिलाएं। दोस्तों, इस तरह की चीज़ों का सेवन करने से शरीर को पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स मिलेंगे जिससे बच्चा एनर्जेटिक महसूस करेगा। क्योंकि बच्चों की बॉडी सेंसिटिव होती है, इसलिए उन्हें ऐसी चीज़ें खिलाएं जिनकी तासीर हल्की गर्म हो, जिससे उन्हें ठंड ना लगे। बच्चों की केयर करते समय उनकी डाइट चार्ट बहुत अहम होता है, क्योंकि इसी से बच्चों का विकास जुड़ा होता है। बढ़ती उम्र के बच्चों को हर तरह के विटामिन मिले, इसके लिए कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ही जरूरी होता है। जैसे कि छोटे बच्चों के लिए डाइट चार्ट यानी तैयार करें। 1 से 5 साल के बच्चों को खाने में क्या दें, जाड़े के मौसम में बच्चों को क्या खिलाएं, ठंड से बचने के लिए बच्चों को क्या खिलाएं, इन बातों को ध्यान में रखकर मेनू प्लान करने से बच्चे बीमार नहीं पड़ते, कम पड़ते हैं। इससे उन पर दूसरे वायरस का असर भी नहीं होता है। तो दोस्तों, बच्चों को शारीरिक विकास के लिए दूध को एक संपूर्ण आहार माना जाता है। अगर इसके साथ 3 से 4 बादाम पीस कर खिलाया जाए तो बच्चे के शरीर को गर्माहट मिलेगी। बादाम की तासीर गर्म होती है, साथ ही इसमें विटामिन ई प्रचुर मात्रा में होता है। इससे बच्चे की स्किन और बाल अच्छे होंगे। बादाम वाले दूध और गुणकारी बनाने के लिए आप इसमें 2 छोटी इलायची और चुटकी भर काली मिर्च उबालकर पिला सकते हैं। इससे बच्चे को ठंड नहीं लगेगी, साथ ही उसकी इम्यूनिटी पावर मजबूत बनेगी। दोस्तों, ड्राई फ्रूट भी आप खिला सकते हैं सर्दियों में। सर्दियों के मौसम में बच्चों को भीगे हुए काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता, अखरोट खिलाने चाहिए। बड़े बच्चों को सब मिलाकर 2 चम्मच तक दे सकते हैं। वहीं छोटे बच्चों को इसका 1 चम्मच पेस्ट खिलाना चाहिए। सूखे मेवों में मौजूद विटामिन ए, ई, प्रोटीन, आयरन, पोषक तत्व और शरीर को स्ट्रांग बनाने में मदद करेंगे। ड्राई फ्रूट्स के सेवन से शरीर में गर्माहट आएगी। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बेहतर बनेगी, जिससे वायरल बुखार एवं खांसी जुकाम की आशंका कम होगी। सूखे मेवे खाने से बच्चों की हड्डियां भी मजबूत होंगी, क्योंकि इनमें कैल्शियम भी पाया जाता है। दोस्तों, रोजाना अंडा आप दे सकते हैं अपने बेबी को। ठंड के दिनों में ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जिससे शरीर को अंदर से गर्माहट मिले, इसलिए अंडा एक बेहतर विकल्प है। इसे आप बच्चों को उबालकर या आमलेट बनाकर दे सकते हैं, जैसा आपके बेबी को पसंद हो। इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए रोजाना 1 अंडे का सेवन करने से बच्चा ठंड से बचा रहेगा। हालांकि छोटे बच्चे के लिए आधा अंडा पर्याप्त है, यानी कि बहुत ही है। अंडे में कैल्शियम, मैग्नीशियम, प्रोटीन, विटामिन ए और डी पाया जाता है। इसे खाने से शरीर को पोषण मिलता है। इससे दूसरी शारीरिक दिक्कतें भी दूर होती है। इससे बच्चों के विकास में भी मदद मिलती है। इसे खाने से बाल और स्किन बहुत ही अच्छी होती है। तो दोस्तों, अपने बेबी को जरूर खिलाएं अंडा। जाड़े के मौसम में ब्रोकली भी काफ़ी फ्रेश आती है। गोभी जैसी दिखने वाली हरे रंग की ये सब्जी सेहत का खजाना होती है। इसमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है, इसलिए बच्चों के शारीरिक विकास के लिए ये बहुत ही सेहतमंद है। बच्चों को हल्की स्टीम की हुई ब्रोकली खाने में देनी चाहिए। आप बच्चे को रोटी के साथ ब्रोकली की सब्जी भी खिला सकते हैं। हालांकि इसमें तेल मसाला ना डालें, इससे पोषक तत्व नष्ट हो सकते हैं। ब्रोकली खाने से इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी। ये आंखों की रोशनी तेज करने में भी मदद करती है। दोस्तों, ठंड के मौसम में तरह तरह की सब्जियां आती हैं। बच्चे को टमाटर, गाजर, पालक मिलाकर मिक्स वेज सूप पिलाना चाहिए। इसमें काली मिर्च, अदरक और लहसुन आदि डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। साथ ही यह शरीर को गर्माहट रखने में मदद करेगी। सूप पीने से श्वास नली में होने वाली ब्लॉकेज भी खत्म होगी।
क्योंकि बच्चे को नज़ला जुकाम जो होती है तो इससे सांस जो है ना उसका रुक जाता है, नाक बंद हो जाती है। तो अगर ये सूप आप बना के अपने बेबी को पिलाते हैं तो बहुत ही बेहतर रहेगा और इससे मतलब श्वास नली में बिल्कुल ब्लॉकेज नहीं रहेगी, बिल्कुल सही हो जाएगी। क्योंकि इससे गर्म पीने से बॉडी को ताजगी मिलेगी, इससे पानी की कमी भी पूरी होती है। दोस्तों देसी घी में बना हलवा न सिर्फ खाने में टेस्टी लगता है बल्कि इससे शरीर को ताकत भी मिलती है। इसलिए सर्दियों में बच्चों को हफ्ते में एक बार बादाम या गाजर का हलवा खिलाना चाहिए। इसमें मौजूद विटामिन ए, ई और प्रोटीन समेत अन्य पोषक तत्व शरीर को ताकतवर बनाते हैं। इसे एक कंप्लीट मील माना जाता है, इसलिए बच्चों को ये सुबह नाश्ते या दोपहर के खाने में दिया जा सकता है। हलवे में मीठे के लिए चीनी का इस्तेमाल करने से बचें, इसकी जगह आप गुड़ या शहद का प्रयोग कर सकते हैं। ठंड के दिनों में गुड़, मूंगफली या इसकी पट्टी का सेवन भी फायदेमंद रहता है, इसलिए इसकी तासीर गर्म होती है जिससे शरीर को अंदर से गर्माहट मिलती है। इससे सर्दी जुकाम से बचाव होता है। इसमें मौजूद विटामिन जोड़ों एवं पसलियों के दर्द से भी बचाते हैं। दोस्तों छोटे बच्चों को मूंगफली सीमित मात्रा में दें क्योंकि इसमें विटामिन ई ज़्यादा होता है, इसलिए ये बच्चों के डाइजेशन को प्रभावित कर सकते हैं। इसे खिलाते समय गुड़ की मात्रा ज़्यादा रखें। दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करके हमें बताएं और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लें। थैंक यू।